सर्दियों का सीजन है, बहुत सारे लोगों को खांसी जुकाम की समस्या आ रही है। अगर आपको भी सूखी खांसी हो गई है, ड्राई कफ, और इसका एक पेक्यूलियर सिम्टम ये है कि जब आप रात को बेड पे लेटते हैं और लेटते ही आपको खांसी शुरू हो जाती है, बहुत ज्यादा खांसी रहती है, कई बार खांसी के साथ वॉमिट भी हो जाती है, स्पेशली बच्चों के केसेस में। यहाँ हम दवा देते हैं होम्योपैथी की ड्रोसेरा। 30 पोटेंसी में दे सकते हैं, 2 बूंद डायरेक्टली जीभ पे। हमेशा डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही ट्रीटमेंट स्टार्ट करें। होम्योपैथी में कफ कोल्ड के लिए बहुत सारी दवाएं हैं जो आपके सिम्टम बेस पे हम देते हैं। अगर आप हमसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं या हमारे क्लिनिक पर विजिट भी कर सकते हैं। क्लिनिक का एड्रेस रहेगा डॉक्टर सोनिया नैन होम्योपैथी स्किन केयर एंड फिजियोथेरेपी क्लिनिक, अपोजिट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हुड्डा रोड, कैथल।